अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम है मुदस्सिर और आप देख रहे हैं mototrend.pk। आज की इस वीडियो में हम लोग रजिस्ट्रेशन के बारे में बात करने वाले हैं। ये आप देख सकते हैं, ये हमारा बाइक है होंडा CG125 2020 मॉडल, जिसकी हमने रजिस्ट्रेशन की है। तो अभी मैं बाइक का वॉक अराउंड रिव्यू करवाऊंगा। वॉक अराउंड रिव्यू करवाने से पहले मैं आप लोगों को कुछ चीज़ों के बारे में बताना चाहता हूँ कि इस बाइक की जो रजिस्ट्रेशन हम लोगों ने की है उसमें हमने क्या क्या किया है। तो सबसे पहले हम लोगों ने इसके जो नट बोल्ट्स हैं उसको कैडियम करवाया है। कैडियम करवाने से नट बोल्ट्स जो हैं उसका रस्ट रिमूव हो जाता है और नट बोल्ट्स जो हैं बिल्कुल ब्रांड न्यू हो जाते हैं। उसके अलावा एटलस होंडा का इसके अंदर हमने स्पेयर पार्ट्स यूज़ किया है। तो अभी चलते हैं अपने वॉक अराउंड रिव्यू की तरफ और आप बाइक चेक करें। तो बाइक का वॉक अराउंड रिव्यू स्टार्ट करते हैं। ये है होंडा CG125 2020 मॉडल। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, इसके फ्यूल टैंक देख सकते हैं। फ्यूल टैंक इसका बिल्कुल जेन्युइन है, इसको हम लोगों ने कलर नहीं करवाया। बाकी जो ओवरऑल जो बाइक है वो पेंट हुई है, जिसको भट्टी वाला रंग कहते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं, इसके नट बोल्ट्स देख सकते हैं, बिल्कुल इसका जो रस्ट है बिल्कुल रिमूव हो चुका है। और इसके जो टोटल बाइक के जो नट बोल्ट्स हैं वो कैडियम करवाए हैं। उसके अलावा भट्टी वाला कलर करवाया है। इसके आप पार्ट्स देख सकते हैं कितने खूबसूरत लग रहे हैं। रियर शॉक्स इसके जो हैं वो निकल करवाए हैं। उसके अलावा इसके ऊपर जो है एटलस होंडा के स्पेयर पार्ट यूज़ किया है। तो ये आप फ्रंट देख सकते हैं और इसके खूबसूरत से इंडिकेटर्स। और एटलस होंडा का जो स्पेयर पार्ट है बहुत ही उम्दा है। आप इसकी निकल की क्वालिटी चेक कर सकते हैं और 2 से 3 साल इसको कुछ भी नहीं होता। बाकी कुछ चीज़ें हैं जिसका आपको ख्याल रखना होता है। आप अपनी बाइक को ज़रूर वॉश करवाएं, लेकिन उसको अच्छे से साफ़ कर लें किसी कपड़े से, पानी उसके ऊपर ना रहने दें। उससे ये है कि फिर बाइक को जल्दी से जो है रस्ट लगता है। बाकी इसकी जो हब है उसको हम लोगों ने पॉलिश करवाया है। और ये इसके AHL के रिम। अभी आ जाते हैं इसके हैंडल की तरफ। हैंडल भी हम लोगों ने नया डलवाया है। उसके अलावा ये असम्बली इसकी। उसके अलावा फ्रंट साइड से आपको मैं बाइक दिखाता हूँ। ये इसका फ्रंट है और ये होंडा का आपको यहाँ पे आपको होंडा की बैजिंग मिल जाती है। और ये साइड पार्ट्स हैं इसके। इसका आप कलर की क्वालिटी चेक कर सकते हैं, फिनिशिंग चेक कर सकते हैं। और ये इसका सिलेंसर प्लेट अभी मैंने उतारी हुई है, ये भी लग जाएगी। और आपको जैसा कि पता है मैट ब्लैक कलर के अंदर इसका ये सिलेंसर आता है। और इसकी सबसे अच्छी क्वालिटी ये है कि अगर निकल और मैट ब्लैक जो सिलेंसर है उसका अगर कंपैरिजन करें तो ये बहुत जल्दी जो है कूल हो जाती है बाइक। ये इसकी सीट जो हम लोगों ने तैयार करवाई है, जिनका नाम है DJ भाई, जिनकी मेरे चैनल के ऊपर वीडियो भी है। अगर आप लोगों ने भी उनसे कोई सीट वगैरह बनवानी हो तो आप बनवा सकते हैं। मेरे चैनल पे लिंक मेंशन कर दूंगा उनका। ये सीट देख सकते हैं, उन्होंने बहुत ही खूबसूरत सीट बना के दी है हमें। बाकी इसके जो रिम है वो भी न्यू है और इसकी वायर्स जो हैं वो भी ब्रांड न्यू हैं। और यहाँ पे आप इसके चेन कवर भी, टोटल बाइक जो है वो हम लोगों ने पेंट करवाया है। बाकी बाइक का जो साउंड टेस्ट है वो भी मैं आपको करवाता हूँ। तो यहाँ से हम इग्निशन ऑन कर लेते हैं और इसको स्टार्ट करते हैं और इसका आप साउंड टेस्ट कीजिएगा। और ये इसके साउंड आप सुन सकते हैं। ये आप इसका साउंड की क्वालिटी चेक करें, कितना अच्छा बाइक का साउंड है। और ये रजिस्ट्रेशन जो है हमारे बाइक की बहुत ही अच्छी हुई है। तो कैसा लगा आपको बाइक? अगर आपको बाइक अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उसके अलावा इसके जो फ्रंट पे आप शॉक के बॉटम देख सकते हैं, ये भी पॉलिश हुए हैं, ये पेंट नहीं हुए। और बाइक साउंड इसका बहुत ही ज़बरदस्त बना है। इंजन इसका फिट था, जस्ट हमने इसकी क्लच प्लेट्स चेंज की हैं। और कह लें कि क्लच प्लेट्स जो हैं हम लोगों ने FCC की इंस्टॉल की हैं। उम्मीद करता हूँ आज की आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर बाइक अच्छी लगी तो कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइएगा। इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लेकर आता रहूँगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। इसी के साथ अपने भाई को दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।